14वां A1, 15वां B3, 16वां B4, 18वां S10, 19वां S8, 20वां S9, 21वां S10, 22वां RMS, 23वां जनरल, 24वां लेडीज और 25वां RAD का रहेगा। 22945 डाउन सौराष्ट्र मेल अपने निर्धारित समय पे प्लेटफॉर्म क्रमांक 6 से रवाना होगी। इस गाड़ी के डिब्बों की स्थिति इस प्रकार है। इंजन से पहला अच्छा हैंडीकैप, दूसरा जनरल, तीसरा S1, चौथा S2, पांचवा S3, छठा S4, सातवां S5, आठवां B1 और B2, 10वां S11, 11वां B3, 12वां अच्छा हैंडीकैप, 13वां अच्छा हैंडीकैप, 14वां A1, 15वां B3, 16वां B4, 17वां S6, 18वां S7, 19वां S8, 20वां S9, 21वां S10, 22वां RMS, 23वां जनरल, 24वां लेडीज और 25वां RA डिब्बा रहेगा। ये थी 22945 डाउन सौराष्ट्र मेल के आरक्षित डिब्बों की जानकारी। सौराष्ट्र मेल अपने निर्धारित समय पे